वह एक हाथ बाएं पंख में डालता है, जबकि दायां पंख एक मछली पकड़ने वाली रस्सी से जुड़ा होता है और उसका दूसरा हाथ सीधे सिर तक फैला होता है। उसकी उंगलियां बोलते समय चोंच को हिलाती हैं और उसकी छोटी उंगली आंखों को नियंत्रित करने वाले एक छिपे हुए धागे को खींचती है। पंक्तियां पढ़ने के लिए एक स्क्रिप्ट सूट के अंदर टेप से चिपकी होती है और एक छोटी एलईडी से प्रकाशित होती है और उसकी कमर पर बंधा एक मॉनिटर लाइव फीड दिखाता है, जिससे वो अपने प्रदर्शन को वास्तविक समय में देख सकता है।